शायद में अभी इसको मुझे पता है तू कहाँ बोल रहा है। दो स्क्वाड है। Watch out! Watch out! ओ यार अरे मेरे सामने आ गया बिल्कुल। मेरे को कुछ नहीं दिखे। गन ले मिल गई M16 मिली। आया मेरे क्लोज आया Marked a लेफ्ट पे। location. आओ ना। I got supplies. खत्म है ये तो। वेस्ट नहीं है, मैं अभी आऊंगा तो मरूंगा। मेरा अभी भी बहुत ज्यादा डिले है, बहुत ज्यादा। 2 घंटे बाद उठा रहा है। Watch out! भाई हॉटस्पॉट पे खेल रहा है किसी। किधर Watch out! बहुत बढ़िया भाई ओआर वाले मार रहे हैं। मेरा ग्लिच, ये क्या हो गया? ग्लिच हो गया मेरा। गन उठा रहा है, फेंक रहा है, गन उठा रहा है, फेंक रहा है, ऐसा हो रहा है। I need a weapon. ब्रो किधर मार रही हो? मैं हिल पे I जा need रहा a हूँ, ठीक है? weapon. ये मुझे I need a weapon. इसका यार बैकग्राउंड साउंड। Watch out! मेरे पे ठीक है। Watch out! लो है दो नक नाइस। I need a weapon. स्नाइपर है किसी पे? मिन्नी है। मॉन्टो में वही कटेगा मेरे सामने कितने हैं? अरे वो गाड़ी Watch भाई out! हार्ड शिफ्ट। Marked a location. नीचे ही खेलते हैं, या लूट वूट नहीं मिलती। ये देख गाड़ी Watch आ रही है out! अपने पे। रुक, अरे मार सकते मारो हैं भाई उसे। उसको। जो स्प्रे वाले हैं मारो। और आने दे। आने देना था यार। और पहले मार दिया था इसलिए मारा मैंने। वो बात डाला। हो गया भाई। पीछे आ। और पीछे आ। अरे हो जाएगा पीछे आ। एक बंदे ऊपर गया, ठीक है? ये बग्गी लेके कौन गया? नीचे से एक ये और देखो, गाड़ी। Watch out! नीचे Enemies वैन। ahead. यहाँ Watch पे यहाँ out! पे वो बग्गी भी गई आगे। ऊपर जा रहा है वो, ठीक है? इधर Marked a location. वो देख। मारो बे। मैं प्रतीक पे जाऊं? Watch out! भी और मार दिया इसको। राइट पे ले ले पूरा। ये स्काउट करते हैं पूरा। मैं भी आ रहा। मैं तो बोलता हूँ 2-3 लौंडे पीछे रिज पे ही रहो। इसको कौन लेकर जाएगा? नहीं है गाड़ी।
अरे ऊपर जोरों पे पड़ी। पीछे से पड़ी। लेके बैठ, जाओ। जल्दी पहुंच जाओ। तेरी मैं ऊपर गाड़ी वाले है। फ्लोर पे हूँ भाई, इधर नहीं जाना मेरे को। गन स्वैप। अरे वो मेरे को ना उतार ले। ऑटो पिकअप बंद करता हूँ। अपन लोग की गाड़ी पंक्चर होगी। अब उठा साले, अब उठा। उधर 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 पीछे से आएगा। ठीक है। अरे जोन अपना। उसी बोलते। अरे मैं जंप करके देख रहा हूँ, वैसे इधर दिखते से नहीं कोई है। आएगा देख Enemies लो। ahead! वहीं पे है बंदा। Marked a location. ओके, ठीक है ठीक है ठीक है। लड़ पड़े। हाँ रुक रुक, अभी वहां नहीं जाना, वहां नहीं जाना। अरे राइट पे, स्प्रे मार रहे हैं। राइट पे गाड़ी फोड़ो। फूट गई। किसी ने गाड़ी फोड़ दी वहां। पड़ी एक, किसको पड़ी? मेरे को राइट से। Watch out! मैं मार हाँ सकता था। ऊपर से वो देख रहे हैं। अरे बाइक बाइक आया। इसको तो हाँ बाइक वाला भर दिया पूरा। बाइक Watch आया। out! ठीक है, मैं राइट उसको में अगर है मार क्या कोई? सकता हूँ तो मारूं ना। Enemies ahead! ऊपर एक हेड, एक बॉडी। ऊपर जा रहा था, भाग गया वापस। इधर एक हेड, एक Marked a बॉडी। location. जोरो तू आगे की साइड देख, ठीक है 160। ऊपर वाला लौंडा आ रहा है। ये राइट पे Enemies पूरा पेड़ ahead. के पास आ चुका है। Marked a vehicle. Watch out! ऊपर वाले के फिर दो पड़े। स्मोक करा क्रॉस करेंगे। यहाँ Watch का out! मैं भी ऊपर देख रहा हूँ। स्मोक में डैमेज। राइट पे स्मोक में है, ध्यान से देखो। Enemies ahead! स्मोक में पेल सकते हैं, दो बंदे हैं ओपन में। ऊपर एक नॉक। सुख खाया भाई। दिल चोरी। जोन भी जाना है, जोन Marked भी a जाना है। location. अरे मेरा किल किधर गया? ये मेरे को 5 का एमओ दोगे? हाँ जल्दी स्मोक मार। एक हाँ आया एक सेकंड भाई, हाथ सुन लोगे। चाहिए मेरे को तो। आगे एनिमी है। मेरे को 8 5 का एमो मिलेगा मुझे? भाई इस पे है ही Watch नहीं out! कोई इधर एमओ। के। मेरे को मार रहा है। हाँ ठीक है। गाड़ियाँ में। अबे रनिंग दे दिया, बॉडी शॉट। हाँ कर रहा हूँ। Watch यहाँ पे। अरे out! जोन दे। देखा है। मेरे पास गाड़ी ना, लेके मेरे जाना पास ये पड़ेगा। ले, मैंने उठाया आगे था। गाड़ी लेके चल। Watch out! Watch out!
Watch out! कहाँ से फिर पड़ी? जोन निकलना अपने को। रेप कर रेप कर पाएगा, रेप कर जल्दी प्रतीक। अब चल अब जा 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 अब जा। मैं भी गया। भाई ये हीलिंग भी नहीं कर रहा। पहले ही टच करना था ना प्रतीक तूने, तो मेरे को बोलता मैं भी निकल जाता जोन में, मेरे से टच करवा दिया। कहाँ निकलो बोला यार। जी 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 वो लोग आएंगे। किधर जाना है मेरे को ये बता पहले मेरे को। लेफ्ट पे रह, लेफ्ट पे रह, लेफ्ट पे। तो अभी मेरे को किधर निकलना है ये बता। लेफ्ट रह, उसको आगे को जाना, लेफ्ट को। स्मोक डाल के जाना था। स्मोक है नहीं ना, स्मोक है ही नहीं भाई। तीनों बंदे मारे स्प्रे। ओए आगे को हो ना, मरेगा। आगे वाले को मार। अरे एमो नहीं है मेरे पे भाई यहाँ पे ये ओपी है, बैठ बैठ। पुश आएगा तेरे पे, लेफ्ट पे। ध्यान से कवर में फिनिश डाल। अंदर रहे। फिनिश डाल इनको। ग्रेनेड। वो देख लेफ्ट। तेरा लेफ्ट वाला डैमेज है। 1v1 लेफ्ट पे है क्यों उधर ही है? किधर नेट डाल दे। भाई उसके हेड बॉडी बहुत बड़े हैं। Empty hearts and neon lights.